नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो आंखें दोज़ख में नहीं जाएंगी। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना करम, वो दो आंखें कौन सी हैं? फरमाया, एक वो जो अल्लाह की राह में रात जागती रही, किसी सरहद पर पहरा दिया, कोई ड्यूटी की, कोई खिदमत की, राह खुदा, जो आंखें बेदार रही राह खुदा में, दोज़ख में नहीं जाएंगी। और दूसरा फरमाया, जो रब की याद में रो पड़ी, जिससे खशियत आई, जो डर गया, पर डरा अल्लाह के लिए, आंसू फार सेल ना हो, कोई अदाकारी का माहौल ना